इनमें से किसका ट्रैक्टर इस रेलवे ब्रिज के ऊपर चढ़ पाएगा, चलिए देखते हैं। नंबर 1 पर कैरिमिनेटी का ट्रैक्टर, नंबर 2 पर एल्विश भाई का ट्रैक्टर, नंबर 3 पर निशु भाई का ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर देखने से पहले अगर आप निशु भाई के सच्चे फैन हैं तो वीडियो को लाइक करके हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दो।